मनी नाम का एक नटखट लेकिन प्यारा लड़का गांव में रहता था। उसके हंसमुख स्वभाव के बावजूद उसकी शरारतें गांव वालों को परेशान कर देती थीं। गांव के पास एक बड़ा जंगल और खुला मैदान था, जहां वह अपनी भेड़ों को चराने ले जाता था। भेड़ें चुपचाप चर रही थीं और मनी ऊब चुका था। वह अक्सर सोचता कि उसका काम कितना उबाऊ है, इसीलिए वह अक्सर कुछ नया और मजेदार करने की सोचता रहता था। एक दिन मनी ने सोचा कि वह गांव वालों के साथ मजाक करेगा। उसने जोर से चिल्लाया, बचाओ, भेड़िया आ गया। गांव वाले दौड़ते हुए पहाड़ी की ओर आए, हाथों में डंडे और पत्थर लिए। लेकिन जब सब वहां पहुंचे, उन्हें एहसास हुआ कि यह सिर्फ एक मजाक था। मनी हंसते हुए कहता, मजाक था, आप सब तो सच में डर गए। गांव वाले नाराज होकर वापस लौट गए। उन्होंने मनी से कहा, बेटा, ऐसे झूठ बोलना अच्छा नहीं होता। लेकिन मनी ने इसे गंभीरता से नहीं लिया और सोचा कि थोड़ा मजा तो आया। चौथे दिन सच में एक भयानक भेड़िया जंगल से निकलकर आ गया। मनी डर के मारे जोर से चिल्लाया, भेड़िया आ गया, सच में आ गया, मदद करो। लेकिन इस बार गांव वाले उसकी बातों पर विश्वास नहीं कर पाए और किसी ने भी उसकी मदद के लिए नहीं दौड़ा। भेड़िया एक एक करके कई भेड़ों पर हमला करने लगा। मनी रोता रहा, पत्थर फेंकता रहा, लेकिन कुछ नहीं कर सका। भेड़ें जंगल में भाग गईं और कुछ घायल हो गईं। शाम को मनी अकेला और उदास गांव लौटा। उसकी आंखों में आंसू थे। गांव वालों ने पूछा, अब क्या हुआ? मनी ने सब सच बता दिया। बुजुर्ग गांव वाले बोले, बेटा, झूठ एक ऐसा जाल है जिसमें तुम खुद फंस जाते हो। मनी हाथ जोड़कर माफी मांगता है। मैंने सच्चाई का महत्व नहीं समझा, अब कभी झूठ नहीं बोलूंगा। दूसरे बच्चे पूछते हैं, अगर उसने पहले ही झूठ नहीं बोला होता तो भेड़ें बच जाती। जवाब आता है, हाँ, सच्चाई पर विश्वास होता तो सब दौड़ कर आते। बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? बच्चों की आवाजें गूंजती हैं। हमें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। झूठ से विश्वास टूटता है।